Welcome back to Paliwal'S vlog road. So guys, today we will be making quick and easy chicken popcorn recipe for beginners. तो चलिए हम इंग्रेडिएंट लिस्ट बना लेते हैं. स्मॉल साइज बोनलेस चिकन, रेड चिली पाउडर 1 tablespoon सोया सॉस, 2 tablespoon जिंजर गार्लिक पेस्ट, 1 tablespoon garam masala, 1 tablespoon salt and 1 tablespoon black pepper. Let's start the marination. हम इसमें 1 tablespoon lemon juice ऐड कर लेते हैं. अब हम इसमें एक एक करके अपने सारे इंग्रेडिएंट्स को ऐड कर लेंगे. अब हम सारे इंग्रेडिएंट्स को चिकन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि चिकन पे एक लेयर बन जाए. अब हमारा चिकन मैरिनेशन के लिए प्रिपेयर हो चुका है. अब हम इसे फ्रेश रैप से रैप करके मिनिमम 2 आवर और मैक्सिमम 24 आवर के लिए मैरिनेट करके रख सकते हैं. अब हम एक प्लेट में 1 बोल मैदा, 1 bowl cornstarch, 1 spoon salt, 1 spoon chili flakes और 1 spoon black pepper ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे. अब हम 2 अंडों को अच्छे से विस्क कर लेंगे एक बोल में. हमारा चिकन अब अच्छे से मैरिनेट हो गया है. अब हम इसकी कोटिंग स्टार्ट करेंगे. अब इसकी पहली कोटिंग हम मैदे और कॉर्नस्टार्च के पाउडर में कर लेंगे. अब हम इन पीसेस पर से एक्स्ट्रा मैदा हटाकर इनकी सेकेंड कोटिंग अब हम एग में कर लेंगे. देन फिर हम इसको मैदे वाले पाउडर में डालकर थर्ड कोटिंग करेंगे. इसकी कोटिंग करना अच्छे से बहुत ज़रूरी है ताकि ये क्रिस्पी और क्रंची बने. अब हमने चिकन को कोट करके प्रिपेयर कर लिया है. अब हम इस पर फोर्थ कोटिंग करेंगे. ये फोर्थ कोटिंग के लिए हम किसी भी तरह का कॉर्न पफ जैसे कुरकुरे, चीटोस को अच्छे से क्रश करके उसकी लेयरिंग कर लेंगे. इसे भी हम हाथ से अच्छे से मिला लेते हैं. ये हमारे चिकन पॉपकॉर्न में एक अच्छा सा क्रिस्प ऐड कर देता है. अब हम अपने कोटेड चिकन को प्री हीटेड पैन में डीप फ्राई कर लेंगे. अब हम इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे. अब हमारे चिकन पॉपकॉर्न सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं. चिकन पॉपकॉर्न ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से काफ़ी सॉफ्ट है. अब आप इसका मज़ा लीजिए अपनी डिपिंग के साथ. अगर आपको डिपिंग की भी रेसिपी चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं. फॉर मोर क्विक एंड इजी रेसिपी प्लीज़ लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब एंड शेयर.